होली। बचपन में होली का त्योहार आते ही चारों तरफ रंग ही रंग दिखते थे। इतने रंग तो मेरे क्रेयॉन्स के डिब्बे में भी नहीं होते थे। दुकानों के बाहर रखी गुलाल की बोरियों में तो मन करता था कूद ही जाएं। हर्बल रंग, ऑर्गेनिक कलर्स, अब कितना तामझाम हो गया है। तब रंगों से खेलने में इतना खौफ नहीं था, ज्यादातर नॉर्मल रंग ही रहते थे। शायद स्किन और बालों को भी तब इतना नुकसान नहीं होता था जितना आजकल होता है। अब तो स्किन भी सेंसिटिव होने लगी है और शायद हम भी। खैर, उस वक्त सेंटर ऑफ अट्रैक्शन तो पिचकारियां भी होती थी। तरह तरह की पिचकारियों से सजे बाजार। इन पिचकारियों पर मेरे फेवरेट कार्टून बने होते थे। खिलौने जैसी इन पिचकारियों को खरीदना तो मैंडेटरी था। स्कूल फ्रेंड्स को शो ऑफ भी तो करना था। और फिर खाना, उफ, तेल में छनती गर्मा गर्म गुजियों की खुशबू, एकदम फ्रेशली फ्राइड नमक पारे जो कढ़ाई से निकलकर पुराने अखबार पर ठंडे और करारे होने के लिए रख दिए जाते थे कि मेहमानों को परोसे जाएंगे। कई तरह की नमकीन और खस्ता कचौड़ी और न जाने कितनी मिठाइयाँ। इक्का दुक्का ही चीजें थीं जो बाहर से आती थी। बाकी सब घर पर बना हुआ माँ के हाथ का बहुत सारा टेस्टी खाना। और हाँ, ठंडाई एक बड़े से बर्तन में घुली रखी, होली पर सबसे इम्पोर्टेंट। लेकिन मेन मजा तो तब आता था जब मोहल्ले के सारे दोस्त और घर के सारे बच्चे घरों की छत पर इकट्ठा हो जाते थे, जिनकी मम्मियों ने बाल से लेकर बॉडी तक ढेर सारा तेल चिपोड़कर इन्हें होली खेलने के लिए रेडी किया होता था। होली के हार्ड कलर्स से बचने का पुराना हैक। और फिर शुरू होता था असली खेल। गली से गुजरती टोलियों पर अपनी अपनी छतों से रंग भरे गुब्बारे फेंकने का खेल। भाई, स्कूल और क्लास में फर्स्ट आने वाला कंपटीशन तो सेकेंडरी है, असली मुकाबला तो यहाँ होता था। किसका गुब्बारा सही निशाने पर लगा, किसका निशाना चूक गया। और गुब्बारे फेंक कर जल्दी से छुपना भी तो होता था ताकि पता ही ना चले कि फेंका किसने है। ये शरारतें थी और मासूमियत से भरी इन शरारतों के आगे लोगों का गुस्सा भी फीका पड़ जाता था। और अगर कोई नाराज हो भी गया तो हमें भी बोलना आता था कि भाई बुरा न मानो, होली है। ये बोलते बोलते न जाने कब बड़े हो गए और न जाने कब जिंदगी के उस पड़ाव पर पहुंच गए कि बुरा न मानो होली है का मतलब ही बदल गया। क्योंकि अब बुरा लगने लगा। बुरा तब लगने लगा जब रंगों वाले त्योहार की आड़ में कुछ लोग किसी की जिंदगी बेरंग करने की नीयत से निकल पड़े। बुरा तब लगने लगा जब अनजान लोग किसी के मना करने के बावजूद उसे रंग लगाने पर अड़े रहे। बुरा तब लगने लगा जब होली के रंगों की बहती नदियों में कुछ लोग हवस का हाथ धोने लगे। बुरा तब लगने लगा जब होली की खुशहाली में खोई लड़कियों के साथ छेड़छाड़ के किस्से होने लगे। लेकिन बुरा न मानो, होली है। कितना आसान है ये बोल देना, मगर उसे दिल से न मानना। हर साल होली आती है, हर साल रंग, पिचकारियों, गुजियों से बाजार सजते हैं। लेकिन बड़े होने के बाद पता चला कि हर साल किसी के दामन पर होली के रंगों के बीच कुछ अनचाहे दाग भी लगते हैं। तो बस इस होली अब और नहीं, कुछ होने के बाद कंप्लेंट नहीं करेंगे, बल्कि पहले ही वार्निंग देंगे और तुम कान खोल कर सुन लेना। इस होली जोर जबरदस्ती की कोशिश भी करोगे तो हम तो बुरा मानेंगे। हमारे मना करने के बाद भी हम पर रंग फेंकोगे तो हम तो बुरा मानेंगे। हमारे अपने होली के जश्न में अनवांटेड टांग अड़ाओगे तो हम काफी बुरा मानेंगे। और बदतमीजी ज्यादा की तो थप्पड़ ही क्या, हम सरेआम चप्पल भी तानेंगे। और जब बीच बाजार में होली के त्योहार में उतारेंगे इज्जत तुम्हारी, तो मत कहना क्यों बर्बाद कर रही हो तुम प्यारी सी होली हमारी। क्योंकि हम यही कहेंगे कि अब अपनी इज्जत पर आई है, तब तुमने आंखें खोली हैं। तो इस बार लो, हमसे सुन लो, वो क्या कहते हो, बुरा न मानो, होली है।